नमस्कार दोस्तों, मैं राम प्रकाश आपका स्वागत करता हूं आपके अपने YouTube चैनल प्लम्बर टेक में। हेलो दोस्तों, यह वर्मा जी हैं जो कि आपको दिखाएंगे कि सेंसर नल कैसे चलता है। देख वर्मा जी, हाथ लगाइए नीचे। यह देखिए, सेंसर के नीचे जैसे ही हम हाथ करते हैं सेंसर नल के नीचे पानी ऑटोमेटिक आता है। और देखिए, पानी काफी स्पीड से, अच्छी स्पीड से आ रहा है। थैंक यू। प्लीज लाइक, शेयर, कमेंट जरूर करें। आपके कमेंट ही हमारी धरोहर है। डोंट फॉरगेट माय YouTube चैनल। पानी फिटिंग से जुड़ी हुई किसी भी जानकारी के लिए आप हमारे कमेंट बॉक्स में कमेंट करें। धन्यवाद।